بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے ایک سیویئر اسٹارٹ کیا تھا تو اس کو آگے کنٹینیو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ہارٹ چیمبرز. دا ہارٹ از ڈیوائڈیڈ انٹو فور ہالو چیمبرز, ٹو آن دا رائٹ اینڈ ٹو آن دا لیفٹ. دا اپر چیمبرز آر کالڈ ایٹریا. دو جو اوپر دو چیمبرز ہوتے ہیں ان کو ایٹریا یا ایٹریم بولتے ہیں. ٹھیک ہے. ہیو تھن والز اینڈ ریسیو بلڈ ریٹرننگ ٹو دا ہارٹ. ان کی جو والز ہوتی ہیں وہ تھن ہوتی ہیں اور کام کیا کرتے ہیں, جو بلڈ واپس آ رہا ہوتا ہے جسم سے یا لنگز سے ان کو ریسیو کرتے ہیں. دا لوئر چیمبرز آر کالڈ وینٹریکلز, ریسیو بلڈ فرام دا ایٹریا. تھک والز دیٹ کنٹریکٹ ٹو فورس بلڈ آؤٹ آف دا ہارٹ ان ٹو دا آرٹریز. دا رائٹ اینڈ لیفٹ چیمبرز آر سیپریٹڈ فرام ون اندر بائی سالڈ وال لائک سیپٹم. باقی چیز تو وہی ہے, لیکن جو اس میں مین چیز ہے کہ جو نیچے والے دو چیمبر ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے سے سیپریٹ ہوتے ہیں ایک سیپٹم کی وجہ سے. ٹھیک ہے. جسے انٹر وینٹریکولر سیپٹم کا نام دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی, یہ والی کیا چیز ہے, ایورٹا. ٹھیک ہے. یہ سپیریئر وینا کے ہوا ہے, یہ انفیریئر وینا کے ہوا ہے. یہ پلمونری آرٹریز ہیں. ٹھیک ہے. یہ پلمونری ٹرنک ہے, یہ پلمونری وینز ہیں, اور یہ کیا ہے, پلمونری ٹرنک. پلمونری ٹرنک وہ ہے جو رائٹ وینٹریکل سے نکل رہا ہے. اپنا مائک آف رکھیں. والز آف دا ہارٹ. Valves are flap-like tissues that prevents the backflow of blood, keeps blood going in one direction. جو ہارٹ والوز ہیں فلیپ لائک ٹیشوز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. کام ان کا کیا ہے کہ انہوں نے یک طرفہ فلو کو ممکن بنانا ہوتا ہے, یعنی کہ بلڈ کو ایک ہی طرف میں جانے دیتے ہیں. یعنی کہ اگر بلڈ کو ایک سائڈ پہ جانے دیں گے تو کیا ہوگا کہ بلڈ صرف ایک سائڈ پہ ہی فلو کرے گا, اس کو دوسری سائڈ پہ نہیں جانے دیں گے. ٹھیک ہے. جو بلڈ فار ایگزامپل رائٹ ایٹریم سے رائٹ وینٹریکل میں انٹر ہوگا, ٹھیک ہے, اس سے رائٹ وینٹریکل سے دوبارہ واپس رائٹ ایٹریم میں نہیں جانے دیں گے. جب والو بند ہو جائے گا تو بلڈ جو نیچے آ گیا ہے وہ نیچے سے آگے پھر آرٹری میں جائے گا, واپس دوبارہ ایٹریم میں نہیں جا سکے گا. ٹھیک ہے. کام کیا ہے کہ انہوں نے یونی ڈائریکشنل فلو کو پوسیبل بنانا ہوتا ہے. ٹائپس کیا ہیں والوز. دا فور ٹائپس نون ایز ٹرائیکسپڈ والو, دا میٹرل والو, دیز آر آلسو نون ایز ایٹریو وینٹریکولر والو. ٹرائیکسپڈ اور میٹرل کو ایٹریو وینٹریکولر والو کہتے ہیں کیونکہ یہ دونوں ایٹریا کو دونوں وینٹریکل سے ملا رہے ہوتے ہیں. ٹرائیکسپڈ رائٹ ایٹریم کو رائٹ وینٹریکل کے ساتھ ملا رہا ہوتا ہے, اور جو میٹرل ہوتا ہے لیفٹ وینٹریکل کو لیفٹ ایٹریم کو لیفٹ وینٹریکل کے ساتھ ملا رہا ہوتا ہے. اس کے بعد ہے ایورٹک والو اینڈ دی پلمونک یا پلمونری والو. ٹھیک ہے. دیز آر آلسو نون ایز سیمی لیونر والو. فور والو فاؤنڈ ان دا ہارٹ. ٹرائیکسپڈ والو بٹوین رائٹ ایٹریم اینڈ رائٹ وینٹریکل. میٹرل والو بٹوین لیفٹ ایٹریم اینڈ لیفٹ وینٹریکل. پلمونری والو ایٹ دا ایگزٹ آف رائٹ وینٹریکل. یہ رائٹ وینٹریکل کے ایگزٹ پہ ہوگا. ایورٹک والو ایٹ دا ایگزٹ آف لیفٹ وینٹریکل. ڈیفینیشن. اسٹروک والیوم کیا چیز ہے. اماؤنٹ آف بلڈ پمپڈ آؤٹ آف ہارٹ ڈیورنگ ایچ ہارٹ بیٹ از کالڈ اسٹروک والیوم. یعنی کہ ایک ہارٹ بیٹ کے دوران جو وینٹریکل سے بلڈ باہر جائے گا اس کو اسٹروک والیوم بولتے ہیں. ٹھیک ہے. جو ہارٹ ایک اسٹروک ایک بیٹ میں جو جتنے بلڈ کو باہر پمپ کرے گا اس کو کیا بولتے ہیں, اسٹروک والیوم. کارڈیک آؤٹ پٹ. اماؤنٹ آف بلڈ پمپڈ آؤٹ آف ہارٹ پر منٹ. دونوں میں ڈفرینس یاد رکھ لیں کہ کارڈیک آؤٹ پٹ میں پر منٹ, یعنی کہ ایک منٹ میں جتنا بلڈ باہر جا رہا ہے اس کو کارڈیک آؤٹ پٹ بول رہے ہیں. ٹھیک ہے. جتنا بلڈ باہر پمپ کرے گا ایک منٹ کے اندر اس کو کارڈیک آؤٹ پٹ بولتے ہیں, لیکن ایک بیٹ میں جتنا بلڈ باہر نکالے گا اس کو اسٹروک والیوم بولتے ہیں. سم امپورٹنٹ کانسیپٹ اینڈ ڈائسٹولک والیوم. ڈائسٹول کا مطلب ہوتا ہے جب ہارٹ ریلیکس ہو رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. جب کنٹریکٹ ہوتا ہے تو اس کو سسٹول بولتے ہیں, جب ریلیکس ہو رہا ہوتا ہے تو اس کو ڈائسٹول بولتے ہیں. یعنی کہ
डायस्टोल के एंड पे जितना ब्लड वेंट्रिकल्स में इकट्ठा होगा उसको एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम बोलते हैं, यानी कि डायस्टोल के एंड पे जितना भी वॉल्यूम इकट्ठा होगा उसको एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम बोलेंगे। एक मिनट। During diastole, filling of ventricle increases volume of each ventricle to 110 to 120 ml. ठीक है, diastole के दरमियान इसका volume almost 110 to 120 ml तक पहुंच जाता है। And diastole का मैंने आपको meaning समझा दिया है कि diastole जिस वक्त heart relax हो रहा होता है उसको diastole बोलते हैं। जब एंड पे होता है डायस्टोल, ठीक है, उस टाइम पे जितना वॉल्यूम हार्ट वेंट्रिकल्स के अंदर इकट्ठा होगा उसको एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम बोलेंगे। एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम, द रिमेनिंग अमाउंट ऑफ ब्लड इन द वेंट्रिकल्स आफ्टर सिस्टोल इज कॉल्ड एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, दैट इज 40 to 50 ml। ठीक है, यानी कि जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा फुल्ली कॉन्ट्रैक्शन के बाद जो अमाउंट ऑफ ब्लड फिर भी वेंट्रिकल्स के अंदर रह जाएगी उसको एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम बोलते हैं। और उसकी अमाउंट कितनी है, 40 to 50 ml, यानी कि 40 to 50 ml ब्लड फिर भी रह जाते हैं। लास्ट पे है जी इजेक्शन फ्रैक्शन, परसेंटेज ऑफ ब्लड इजेक्टेड फ्रॉम द फ्रॉम एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम नॉर्मली 65%, यानी कि हर कॉन्ट्रैक्शन के अंदर ऑलमोस्ट 65% ब्लड को बाहर इजेक्ट कर दिया जाता है, जिसको इंजेक्शन फ्रैक्शन बोलते हैं। ठीक है, इसमें कहना ये चाह रहे हैं कि कितने परसेंट ब्लड को यानी कि वेंट्रिकल से बाहर पंप कर दिया जाए, ऑलमोस्ट 65% नॉर्मली पंप हो जाता है। स्ट्रोक वॉल्यूम, द अमाउंट ऑफ ब्लड पंप्ड आउट ऑफ वेंट्रिकल ड्यूरिंग सिस्टोल ऑलमोस्ट अबाउट 70 ml। ठीक है, जिस वक्त सिस्टोल होगा उसी वक्त बाहर पंप होगा ना ब्लड, एक हार्ट बीट में जितना बाहर पंप ब्लड निकलेगा उसे हम बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम, और वो ऑलमोस्ट कितना होता है, 70 ml। कार्डिक आउटपुट, कार्डिक आउटपुट इज द वॉल्यूम ऑफ ब्लड पंप्ड बाय द हार्ट पर मिनट। ठीक है, एक मिनट में जितना ब्लड बाहर पंप करेगा उसको कार्डिक आउटपुट बोलते हैं, ml ब्लड पर मिनट में याद रखना। ठीक है, कार्डिक आउटपुट इज फंक्शन ऑफ हार्ट रेट एंड स्ट्रोक वॉल्यूम, यानी कि हार्ट रेट और स्ट्रोक वॉल्यूम को अगर मल्टीप्लाई करें, यानी कि अगर किसी बंदे का हार्ट रेट फॉर एग्जांपल 60 है उसको 70 के साथ मल्टीप्लाई करें तो उसका आपको कार्डिक आउटपुट मिल जाएगा। ठीक है, किसी का हार्ट रेट अगर 70 बीट्स पर मिनट है या 72 बीट्स पर मिनट है तो उसको स्ट्रोक वॉल्यूम के साथ मल्टीप्लाई करें, स्ट्रोक वॉल्यूम कितना है जी 70, तो आपको उसका कार्डिक आउटपुट मिल जाएगा। ठीक है, तो कार्डिक आउटपुट निकालने के लिए हार्ट रेट मल्टीप्लाई बाय स्ट्रोक वॉल्यूम इज इक्वल टू कार्डिक आउटपुट। ठीक है, वीनस रिटर्न, वीनस रिटर्न इज द रेट ऑफ ब्लड फ्लो बैक टू द हार्ट, इट नॉर्मली लिमिट्स कार्डिक आउटपुट, यानी कि वीनस रिटर्न पे ही कार्डिक आउटपुट डिपेंड कर रही होती है। अगर आप वीनस रिटर्न कम कर दो के हार्ट में ब्लड कम जाएगा तो उसका कार्डिक आउटपुट भी ऑफ कोर्स कम हो जाएगा। देखें जी स्ट्रोक वॉल्यूम क्या चीज है, सबसे पहले जी एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, जिस वक्त हार्ट फुल्ली एक्सपेंड हो रहा होता है, ठीक है ना, हार्ट फुल्ली एक्सपेंड हो रहा है, ब्लड इंटर हो जा रहा है, ठीक है, ये पंप बनाया हुआ है, ठीक है, इसका जो लीवर है इसको ऊपर लेके गए हैं, दैट मींस ये अभी एक्सपेंड हो रहा है और इसमें जो ब्लड है वो आ रहा है, ये जस्ट समझाने के लिए बनाया हुआ है। ठीक है, इसी तरह ये जब एक्सपेंड होते हैं तो ब्लड इसके अंदर आ रहा होता है, इसके फुल्ली एक्सपेंशन के बाद जितना इसमें ब्लड होगा उसको हम एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम बोलते हैं। ठीक है,
यानी कि डायस्टोल के एंड पे जो ब्लड का वॉल्यूम होगा वेंट्रिकल्स के अंदर उसको एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम बोलते हैं। उसके बाद एंड डायस्टोल के बाद यानी कि डायस्टोल के बाद आगे सिस्टोल स्टार्ट होता है, ठीक है, पंपिंग ऑफ ब्लड। उस और सिस्टोल के दरमियान जितना ब्लड बाहर जाएगा एक सिस्टोल के दरमियान उसको स्ट्रोक वॉल्यूम बोलते हैं। आफ्टर फुल कॉन्ट्रैक्शन यानी कि जितनी कॉन्ट्रैक्शन हो सकती है उतनी कॉन्ट्रैक्शन के बाद फिर भी कुछ अमाउंट ऑफ ब्लड हार्ट के अंदर रह जाती है, जिसको जो अमाउंट ऑफ ब्लड हार्ट के अंदर रह जाएगी उसको एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम बोलेंगे, ठीक है। वो अमाउंट ऑफ ब्लड जिसको यानी के कॉन्ट्रेक्शन के दरमियान बाहर नहीं निकाला जा सका उसको एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम बोलेंगे, ठीक है। और एंड उसके बाद फिर क्या होगा, वेंट्रिकुलर डायस्टोल स्टार्ट हो जाएगा, हार्ट दोबारा से एक्सपेंड करना स्टार्ट कर देगा, ब्लड दोबारा से वेंट्रिकल्स के अंदर जाना स्टार्ट कर देगा, फिर एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, इस तरह ये साइकिल चलता रहेगा, ठीक है। समझ आ गया ना इसकी? अगर किसी को समझ नहीं आई तो मैं दोबारा बोल देता हूँ। चलें जी आगे करते हैं। फैक्टर्स अफेक्टिंग द कार्डिक आउटपुट, ऑटोनॉमिक इनोवेशन, रिपीट कर दूं। सबसे पहले देखें कि सिस्टोल के बाद जब हार्ट यानी के रिलैक्स कर रहा है, ठीक है, एक्सपेंड कर रहा है हार्ट के अंदर यानी के स्पेस बन रही है ताकि ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकल के अंदर आए, उसको हम डायस्टोल बोलते हैं, ठीक है। डायस्टोल के अंदर देखें ये लीवर का मुंह किस तरफ है, अपवर्ड, दैट मींस ब्लड इसमें आ रहा है, ये अभी एक्सपेंड कर रहा है, ठीक है, उसको हम वेंट्रिकुलर डायस्टोल बोलेंगे। एट द एंड ऑफ डायस्टोल, ठीक है, डायस्टोल के एंड पे जब हार्ट फुल्ली एक्सपेंड हो जाएगा, हार्ट के अंदर जितना ब्लड का वॉल्यूम आ जाएगा आफ्टर फुल एक्सपेंशन, ठीक है, यानी कि डायस्टोल के एंड तक जो ब्लड आ जाएगा उसको एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम बोलेंगे, ठीक है। और उसकी ये वैल्यू मैंने आपको पीछे बता दी है 110 to 120 ml, ठीक है। और जब डायस्टोल खत्म होगा तो उसके बाद क्या स्टार्ट हो जाएगा, सिस्टोल यानी कि हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। हार्ट जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो क्या करेगा, ब्लड को बाहर रिजेक्ट करना स्टार्ट कर देगा इनटू द आर्टरीज, ठीक है। और एक कॉन्ट्रेक्शन के दरमियान हार्ट जितना ब्लड बाहर पंप करता है उसको हम स्ट्रोक वॉल्यूम बोलते हैं, ठीक है। यानी कि एक दफा हार्ट ने कॉन्ट्रैक्ट किया और उस कॉन्ट्रेक्शन के दौरान जितना ब्लड हार्ट से बाहर गया है उसको स्ट्रोक वॉल्यूम बोलेंगे। और आफ्टर फुल कॉन्ट्रेक्शन यानी कि कॉन्ट्रेक्शन के एंड पे थोड़ी सी जो अमाउंट बच जाती है, ठीक है, ब्लड जो हार्ट के वेंट्रिकल्स में बच जाता है उस ब्लड को एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम बोलते हैं, ठीक है। कॉन्ट्रेक्शन को हम सिस्टोल बोलते हैं ना, तो सिस्टोल के एंड पे भी जो अमाउंट वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड की बच जाए उसको एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम बोलते हैं, ठीक है। और सो ऑन ये प्रोसेस आगे चलता रहेगा। समझ आ गई है? यस सर। चलें जी, उसके बाद है जी फैक्टर्स इफेक्टिंग द कार्डियक आउटपुट, ऑटोनॉमिक इनर्वेशन एंड हार्मोन्स। ऑटोनॉमिक इनर्वेशन और हार्मोन्स ने क्या चीज कंट्रोल करनी होती है, हार्ट रेट। एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम एंड एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम विल कंट्रोल स्ट्रोक वॉल्यूम, ठीक है। और इन दोनों का जो मल्टीप्लीकेशन अगर इन दोनों की करें, हार्ट रेट और स्ट्रोक वॉल्यूम, उससे हमें क्या चीज मिलेगी, कार्डियक आउटपुट, ठीक है। बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ कैलकुलेटिंग द सिस्टम, ठीक है। रेट ऑफ ब्लड फ्लो टू ईच टिश्यू ऑफ बॉडी इज ऑलमोस्ट ऑलवेज प्रिसाइजली कंट्रोल्ड इन रिलेशन टू द टिश्यू नीड, यानी कि टिश्यूज को जितनी जरूरत होगी उसी मिकदार से उसी हिसाब से उनको ब्लड पहुंचाया जाएगा। ये नहीं है कि जितनी नीड है उससे उसको कम ब्लड पहुंचाया जाए या उससे ज्यादा पहुंचाया जाए, ठीक है। कार्डिक आउटपुट इज कंट्रोल्ड मेनली बाय द सम ऑफ ऑल लोकल टिश्यू फ्लो, यानी कि लोकल टिश्यू फ्लो में जितना ब्लड फ्लो हो रहा है उसी हिसाब से कार्डिक आउटपुट होगी, उसी हिसाब से कार्डिक आउटपुट को कंट्रोल किया जाएगा। अगर ज्यादा डिमांड है, फॉर एग्जांपल एक्सरसाइज के दरमियान हमारे मसल्स को ब्लड की ज्यादा जरूरत होती है ताकि उनको ज्यादा ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स मिल सकें, उस दौरान हमारा हार्ट रेट क्या हो रहा है, होता है, इंक्रीज हो रहा होता है ताकि हमारे जो टिश्यूज हैं
उनकी डिमांड को पूरा किया जा सके। जब हम रेस्ट की हालत में होते हैं तो हमारे मसल्स को, हमारे टिश्यूज को इतने ज्यादा ब्लड की जरूरत नहीं होती, ठीक है। तो उस वक्त हमारा हार्ट बीट जो होती है वो बिल्कुल स्लो होती है, ताकि जितनी जरूरत है उतना ही ब्लड उनको पहुंचाया जा सके। आर्टेरियल प्रेशर रेगुलेशन इज जनरली इंडिपेंडेंट ऑफ इधर लोकल ब्लड फ्लो कंट्रोल और कार्डिक आउटपुट कंट्रोल। ये जो आर्टेरियल प्रेशर रेगुलेशन है ये इन दोनों से इंडिपेंडेंट है, लोकल ब्लड फ्लो से भी और कार्डिक आउटपुट से भी, ठीक है। इंटररिलेशनशिप्स ऑफ प्रेशर फ्लो एंड रेजिस्टेंस, इनके आपस में क्या रिलेशनशिप है। ब्लड फ्लो थ्रू अ वेसल इज डिटरमाइंड बाय टू फैक्टर्स, प्रेशर डिफरेंस ग्रेडियंट, और दूसरे नंबर पे आ जाती है रेजिस्टेंस, इम्पीडिमेंट टू द ब्लड फ्लो। दैट मींस रेजिस्टेंस और ग्रेडियंट से क्या मिल के बनेगा, प्रेशर के उससे जो वेसल्स की वॉल्स के ऊपर प्रेशर बनेगा, ठीक है, जिसको हम ब्लड प्रेशर का नाम देते हैं। यानी कि जो सरफेस एरिया होता है और उसके खिलाफ जो रेजिस्टेंस हो रही होती है उनका जब हम हासिल लेते हैं तो उसको बोलते हैं कि इतना प्रेशर जो ब्लड है वो वेसल्स की वॉल्स पे एग्जिट कर रहा है, ठीक है। और वो होता किस वजह से है, प्रेशर डिफरेंस की वजह से और रेजिस्टेंस की वजह से, जो आर्टरीज की वॉल ब्लड के अगेंस्ट शो कर रही होती हैं। क्वांटिटी ऑफ ब्लड दैट पासिस अ गिवन पॉइंट इन द सर्कुलेशन इन पीरियड ऑफ टाइम, यानी कि ब्लड की वो अमाउंट जो एक पॉइंट से सर्कुलेट करेगी इन अ गिवन पीरियड ऑफ टाइम, यानी कि एक गिवन पीरियड ऑफ टाइम में जो ब्लड की अमाउंट एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो रही है, टोटल बॉडी ब्लड फ्लो कितना है, ऑलमोस्ट 5000 ml पर मिनट, ठीक है। हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है, टोटल जो ब्लड फ्लो है 1 मिनट के अंदर कितना होता है, 5000 ml पर मिनट, ठीक है। मेथड्स ऑफ मेयरिंग द ब्लड फ्लो, दो तरह से हम ब्लड फ्लो को मेयर कर सकते हैं, एक तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्लो मीटर है और दूसरा अल्ट्रासोनिक डॉपलर फ्लो मीटर है। इन इंस्ट्रूमेंट्स की मदद से हम क्या चीज कैलकुलेटर कैलकुलेट कर सकते हैं, ब्लड फ्लो, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ब्लड फ्लो, लेमिनर फ्लो एंड टर्बुलेंट फ्लो। लेमिनर फ्लो क्या चीज है, व्हेन लेमिनर फ्लो अकर्स द वेलोसिटी ऑफ ब्लड इन द सेंटर ऑफ द वेसल इज ग्रेटर देन दैट टुवर्ड्स द आउटर एजेस क्रिएटिंग अ पैराबोलिक प्रोफाइल। लेमिनर फ्लो होता है कि एक स्ट्रेट लाइन में मूव करना, ठीक है ना, एक स्ट्रेट लाइन के अंदर मूव करना। और लेमिनर ब्लड फ्लो का मतलब है कि जो रेड ब्लड सेल्स वेसल्स के सेंटर पे हैं, वेसल के सेंटर में है, उनकी वेलोसिटी ज्यादा होगी, ठीक है, और जो आउटर एजेस पे हैं उनकी क्या होगी, कम होगी। और इस किस्म का जो फ्लो है उसको हम लेमिनर फ्लो बोलेंगे, ठीक है। टर्बुलेंट फ्लो क्या चीज है, व्हेन रेट ऑफ ब्लड फ्लो बिकम्स टू ग्रेट, यानी कि उसके अब काजिज बता रहा है कि किस किस सूरत में टर्बुलेंट ब्लड फ्लो होगा, यानी कि ब्लड एक स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं करेगा। ये आप नीचे पिक्चर्स देख रहे हैं ना, लेमिनर ये है जो स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है, टर्बुलेंट ये है जो वेसल के अंदर ऊपर नीचे इधर उधर मूव कर रहा है, ठीक है, इसको टर्बुलेंट बोलते हैं। किस किस वजह से होगा, जब ब्लड फ्लो बिकम्स टू ग्रेट, जिस वक्त ब्लड का फ्लो बहुत ज्यादा हो जाए, ठीक है ना, किसी जगह से, यानी कि किसी की औकात से ज्यादा उधर से ब्लड, किसी ब्लड वेसल की औकात से ज्यादा उधर से ब्लड गुजारे, तो उस वक्त उस जगह का जो ब्लड फ्लो होगा वो टर्बुलेंट हो जाएगा, ठीक है, वो स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं करेगा। व्हेन इट पासिस एन ऑब्स्ट्रक्शन इन अ वेसल, और इसके अलावा किस वजह से हो सकता है, अगर किसी वेसल में ऑब्स्ट्रक्शन है तो उस ऑब्स्ट्रक्शन को पास करते हुए ब्लड फ्लो किस तरह का हो जाएगा, टर्बुलेंट। व्हेन इट मेक्स अ शार्प टर्न, जब ब्लड वेसल एक शार्प टर्न ले रही हो, ठीक है, किसी जगह से अचानक ब्लड ब्लड वेसल क्या हो रही हो, मुड़ रही हो, तो उस वक्त भी ब्लड फ्लो क्या हो जाएगा, टर्बुलेंट। व्हेन इट पासिस ओवर अ रफ सर्फेस, जब वो किसी रफ सर्फेस से गुजर रही हो, ठीक है, तो उस वक्त भी ब्लड फ्लो टर्बुलेंट हो जाएगा। नॉर्मली हमारे जिस्म के अंदर ब्लड फ्लो कौन सा होता है, लेमिनर, लेकिन इन कंडीशंस में ब्लड फ्लो टर्बुलेंट हो जाएगा।
resistance to the blood flow, blood pressure, the force exerted by the blood against any unit area of the vessel is called blood pressure. ठीक है, और एक ये किस में मेजर किया जाता है, मिलीमीटर ऑफ मर्करी में. फोर्स एग्जर्टेड बाय द ब्लड अगेंस्ट एनी यूनिट एरिया ऑफ द ब्लड वेसल, यानी कि वो फोर्स जो ब्लड वॉल्स के अगेंस्ट, ठीक है, एग्जर्ट करता है उसको ब्लड प्रेशर बोलते हैं. रेजिस्टेंस टू ब्लड फ्लो, उसी चीज को ब्लड प्रेशर बोलते हैं. ठीक है ना, रेजिस्टेंस टू ब्लड फ्लो अगेंस्ट द वेसल वॉल, ठीक है, उसको ब्लड फ्लो, उसी को हम बोलते हैं ब्लड प्रेशर. वही सेम चीज ही है. इफेक्ट ऑफ हेमेटोक्रेट ऑन द विस्कोसिटी, द विस्कोसिटी ऑफ द नॉर्मल ब्लड इज 3 times दैट ऑफ वाटर, यानी कि जो ब्लड की विस्कोसिटी है वाटर से 3 गुना ज्यादा होती है. ठीक है ना, हेमेटोक्रेट पोर्शन ऑफ द ब्लड दैट इज RBCs, हेमेटोक्रेट किसको बोलते हैं, RBCs के वाले पोर्शन को हेमेटोक्रेट बोलते हैं. विस्कोसिटी इंक्रीजेज एज हेमेटोक्रेट इंक्रीजेज, जब भी हेमेटोक्रेट बढ़ेगा तो विस्कोसिटी भी बढ़ेगी. ठीक है ना, विस्कस का मतलब होता है किस चीज का गाढ़ापन. ठीक है ना, जब RBCs हम ब्लड के अंदर ज्यादा करेंगे तो ऑफकोर्स ब्लड गाढ़ा हो जाएगा. तो जब भी विस्कोसिटी RBCs इंक्रीज होंगे तो विस्कोसिटी बढ़ेगी. ठीक है, इफेक्ट ऑफ प्रेशर ऑन फ्लो एंड रेजिस्टेंस, इंक्रीज प्रेशर इंक्रीजेज द फ्लो बिकॉज, यानी कि जब भी प्रेशर बढ़ेगा फ्लो भी बढ़ेगा. कैसे बढ़ेगा, इंक्रीजेज द फोर्स दैट पुशेज द ब्लड थ्रू द वेसल्स, तो उसकी जब प्रेशर बढ़ेगा तो फोर्स बढ़ेगी उसको पुश करने के लिए, जब फोर्स बढ़ेगी तो वेसल के अंदर ब्लड तेजी से भागेगा. ठीक है, उसके अलावा उस फोर्स की वजह से क्या होगा, वेसल्स डिस्टेंड होंगी, वेसल्स फैल जाएंगे. ठीक है, डिस्टेंड द वेसल्स दैट डिक्रीजेज द रेजिस्टेंस, उसकी वजह से क्या होगा, वेसल्स फैलेंगी ताकि जो ज्यादा प्रेशर क्रिएट हुआ है उसको संभाल सकें. वेस्कुलर डिस्टेंसिबिलिटी, यानी कि वेसल्स कैसे डिस्टेंस होती हैं. ठीक है, फंक्शनल इंक्रीज इन वॉल्यूम फॉर ईच मिलीमीटर ऑफ मर्करी रेज इन प्रेशर. ठीक है, जब भी ब्लड प्रेशर बढ़ेगा तो उसको अकोमोडेट करने के लिए जो हमारी वेसल्स हैं, ठीक है, वो डिस्टेंड होंगी. किस तरह डिस्टेंड होंगी, वो हम एक फार्मूला से काउंट करते हैं. वास्कुलर डिस्टेंसिबिलिटी इज इक्वल टू इंक्रीज इन द वॉल्यूम बाय इंक्रीज इन प्रेशर मल्टीप्लाई बाय द ओरिजिनल वॉल्यूम. ठीक है, इस इक्वेशन के थ्रू हम वास्कुलर डिस्टेंसिबिलिटी काउंट कर सकते हैं कि कितने प्रेशर पे कितनी डिस्टेंसिबिलिटी होगी. डिफरेंस इन डिस्टेंसिबिलिटी ऑफ वेन्स एंड आर्टरीज, वेन्स आर अबाउट 8x मोर डिस्टेंसिबल, यानी कि ये 8 times डिस्टेंड हो सकती हैं, यानी कि अपने वॉल्यूम से 8 गुना ज़्यादा ये डिस्टेंड हो सकती हैं. ठीक है, लेकिन इन केस ऑफ आर्टरीज कम डिस्टेंड होती हैं. वेन्स को ब्लड, वेन्स में ब्लड हमेशा पूल होता है, आर्टरीज में पूल नहीं होता. ठीक है, ये बहुत ज़्यादा डिस्टेंड होकर ब्लड को जमा कर सकती हैं. आगे हम इसकी भी डिटेल पढ़ते हैं. इंक्रीज अबाउट 6x इन द पल्मोनरी सर्कुलेशन, यानी कि पल्मोनरी सर्कुलेशन में थोड़ा कम है उसमें 6 times वो डायलेट हो सकती हैं, डिस्टेंड हो सकती हैं. वास्कुलर कंप्लायंस, वास्कुलर कंप्लायंस इज इक्वल टू इंक्रीज इन द वॉल्यूम बाय इंक्रीज इन द प्रेशर. वास्कुलर कंप्लायंस काउंट करने का फार्मूला, कंप्लायंस इज इक्वल टू डिस्टेंसिबिलिटी टाइम्स वॉल्यूम. ठीक है, डिस्टेंसिबिलिटी और वॉल्यूम वॉल्यूम को अगर मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास कंप्लायंस आ जाएगी कि वास्कुलर कंप्लायंस कितनी है, वो कितनी किस हद तक, यानी कि उसका एंड क्या है, कहाँ तक वो आपको रिस्पॉन्स कर सकते हैं. यूजली मोर इम्पोर्टेंट टू नो द टोटल क्वान्टिटी ऑफ द ब्लड. आर्ट्री नॉर्मली 100 ml, ठीक है, 100 mm ऑफ HG अगर प्रेशर है तो इस इतनी हद तक आर्टरी डिस्टेंड होने के बाद इतना ब्लड अपने अंदर इकट्ठा कर सकती है 100 ml. ठीक है, लेकिन अगर वेन की बात करें 100 mm ऑफ HG प्रेशर पे, 0 mm ऑफ HG पे इनकी ये हालत होगी और 100 mm ऑफ HG पे ये ऑलमोस्ट 100 ml ऑफ ब्लड ये अपने अंदर इकट्ठा कर लेगी. ठीक है, इन हीमोडाइनमिक्स इट्स
more valuable to know the total quantity of blood that can be stored in a given portion of circulation for each mm of Hg pressure raise. यानी के जब भी प्रेशर पड़ेगा तो उस प्रेशर को कूप अप करने के लिए हमारी बॉडी का जो नॉर्मल मैकेनिज्म है वो कोशिश करेगा कि हमारे जो वेसल्स हैं वो डिस्टेंड होके उस क्वांटिटी को अपने अंदर समा के इस प्रेशर को दोबारा नॉर्मलाइज किया जाए इसके. ठीक है, कैपेसिटेंस इंक्रीजेज इन द वॉल्यूम बाय इंक्रीज इन द प्रेशर. इससे हम उसकी कैपेसिटेंस काउंट कर सकते हैं वेसल्स की. द कैपेसिटेंस ऑफ वेन इज 24 टाइम्स दैट ऑफ आर्टरीज. जो वेन्स की कैपेसिटेंस है वो ऑलमोस्ट 24 टाइम्स है एज कंपेयर टू आर्टरीज. इफेक्ट ऑफ सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन एंड इनहिबिशन. एक बात याद रखना कि हमारे वेसल्स के ऊपर सिर्फ और सिर्फ सिंपैथेटिक सिस्टम एक्ट कर रहा है. पैरासिंपैथेटिक सिस्टम का हमारी वेसल्स के ऊपर कोई काम नहीं है. हमारे ब्लड वेसल्स के ऊपर पैरासिंपैथेटिक का कोई काम नहीं है. ठीक है, स्टिमुलेशन कॉजेस इंक्रीज्ड प्रेशर. जब भी स्टिमुलेशन होगा तो उसकी वजह से क्या होगा, वेसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगी. जब वेसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो प्रेशर बढ़ेगा. ठीक है, इम्पोर्टेंस मूव ब्लड टू द टू हार्ट और उसके अलावा हेमरेज काज करवा सकती है. ठीक है, आपने सुना होगा कि किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ता था और उसे स्ट्रोक हो गया, हेमरेजिक स्ट्रोक हो गया. ठीक है, इस तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं. किसी का ब्लड प्रेशर अगर बढ़ता है तो उसको नाक से खून आना स्टार्ट हो गया. ठीक है, ये उन कंडीशंस में होता है जब ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़े. ठीक है, और वेसल्स जो हैं, वेसल्स वॉल उस प्रेशर को बियर ना कर सकें, उसके बाद वो क्या हो जाती हैं, रप्चर हो जाती हैं. इनहिबिशन काजेज डिक्रीज इन द प्रेशर. जब भी सिंपैथेटिक सिस्टम की इनहिबिशन होगी तो उससे क्या होगा, प्रेशर डिक्रीज होगा. स्टिमुलेशन से इंक्रीज हो रहा है और इनहिबिशन से डिक्रीज हो रहा है. आर्टेरियल प्रेशर pulsations. systolic pressure, maximum pressure during cardiac cycle is 120 mm of Hg. ठीक है, systole होता है जब contraction हो रही होती है उस वक्त सबसे ज्यादा pressure होता है, और वो almost कितना होता है, 120 millimeter of mercury. ये normal की बात हो रही है. ठीक है, अगर कोई pathology आए तो maybe इससे ज्यादा भी हो सकता है. ठीक है, इससे कम भी हो सकता है. diastolic pressure, minimum pressure during a cardiac cycle that is 80 mm of Hg. ठीक है, ये नॉर्मल की बात हो रही है. जब भी एबनॉर्मल होगा कम या ज्यादा हो सकता है. ठीक है, 80 से कम भी हो सकता है. हाइपोटेंशन जब होगी, ठीक है, 80 से ज्यादा भी हो सकता है. पल्स प्रेशर क्या चीज है? डिफरेंस बिटवीन सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर इज कॉल्ड पल्स प्रेशर. ठीक है, सिस्टोलिक यानी कि 120 से डायस्टोलिक को माइनस कर देंगे, जो पीछे हमारे पास वैल्यू आएगी उसको हम पल्स प्रेशर बोलते हैं. ठीक है, पल्स प्रेशर की डेफिनेशन याद रखना इम्पोर्टेंट है. ठीक है, ये देखें जी, नॉर्मल पल्स प्रेशर कुछ इस तरह से ग्राफिकल है. उसकी एक्सप्लेनेशन होगी आर्टेरियोस्क्लेरोसिस, यानी कि आर्टरीज के अंदर अगर वो हार्डनेस आ गई है तो उसकी वजह से उसकी प्रेजेंटेशन कुछ इस तरह होगी. एओर्टिक स्टीनोसिस में उसकी प्रेजेंटेशन, ग्राफिकल प्रेजेंटेशन कुछ इस तरह होगी. पीडीए में कुछ इस तरह, पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस, आप आगे पढ़ेंगे, ये कंजेनिटल हार्ट डिजीज है. ठीक है, उसके बाद एओर्टिक रीगर्जिटेशन. एओर्टिक स्टीनोसिस होता है कि अगर जो एओर्टा है वो नैरो हो जाए. ठीक है, उसको एओर्टिक स्टीनोसिस बोलते हैं. एओर्टिक वाल्व अगर नैरो हो जाए. एओर्टिक रीगर्जिटेशन, अगर वाल्व थोड़ा डिस्टेंड हो जाए और उसके फ्लैप्स आपस में ना मिले, यानी कि वाल्व का काम होता है कि एक तरफा फ्लो को पॉसिबल बनाना, लेकिन अगर ड्यूरिंग डायस्टोल हार्ट से जो ब्लड है, एओर्टा से जो ब्लड है वापस हार्ट में जाए, तो उसको क्या बोलते हैं, एओर्टिक रीगर्जिटेशन. हर बंदा अपनी अटेंडेंस मार्क कर दे, और हर बंदे ने दोबारा नेक्स्ट क्लास में भी अपनी अटेंडेंस मार्क करनी है. ठीक है, पल्स प्रेशर डिपेंड्स ऑन टू मेजर फैक्टर्स, स्ट्रोक वॉल्यूम आउटपुट एंड कंप्लायंस टोटल डिस्टेंसिबिलिटी. पल्स प्रेशर इज इक्वल टू स्ट्रोक वॉल्यूम बाय आर्टेरियल कंप्लायंस. ठीक है, इन इक्वेशंस को माइंड में रखना है.
physiological factor cardiac output that is equal to heart rate multiplied by stroke volume and peripheral resistance, ठीक है, arterial blood volume and arterial compliance which will create arterial blood pressure finally, ठीक है, changes in the blood pressure with age. Kidney play a very important role in blood pressure regulation. जब भी ब्लड प्रेशर की रेगुलेशन की बात होगी तो किडनी का रोल सबसे इम्पोर्टेंट है. हाई सिस्टोलिक प्रेशर आफ्टर 60 इयर्स ऑफ एज, जब जो जो बंदे एजड हो जाते हैं आफ्टर यानी के मोर देन 60 इयर्स, उनका जो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है वो बढ़ना स्टार्ट हो जाता है. रीजन, डिक्रीज डिस्टेंसिबिलिटी ऑफ द वेसल्स विद द एज, यानी के जैसे जैसे एज बढ़ेगी डिस्टेंसिबिलिटी कम होगी, यानी के वेसल्स के अंदर जो इलास्टिसिटी, इलास्टिक का पता है ना, उसको हम खींच के लंबा कर सकते हैं, यानी के उसको अपने कंप्लायंस के मुताबिक उसको खींच सकते हैं. इसी तरह की इलास्टिसिटी वेसल्स में होती है कि जब भी ब्लड प्रेशर बढ़ेगा वो डिस्टेंड हो सकती हैं, ठीक है, उनमें इलास्टिसिटी है, वो फैल के उस ब्लड प्रेशर को अकोमोडेट कर सकते हैं. लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वो इलास्टिसिटी कम होगी, ठीक है, जब वो इलास्टिसिटी कम होगी वो उस प्रेशर को मेंटेन नहीं रख सकेंगी, तो आफ्टर द एज ऑफ 60 वो इलास्टिसिटी कम होने की वजह से जो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है वो बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा. ठीक है, समझ आ गई ये डिस्टेंसिबिलिटी चीज क्या है? ये होती है इलास्टिसिटी किसी भी चीज की. इलास्टिक आप लोग समझते हो ना? आवाज आ रही है सबको? हेलो, इलास्टिक समझते हो ना सारे? Sir. ये बच्चों के वो शलवार में भी डालते हैं, यानी कि किसी चीज को जिसको हम खींच सकें, एक लिमिट से ज्यादा उसको लंबा कर सकें, ठीक है. इसी तरह हमारी जो वेसल्स हैं, जो बच्चों की वेसल्स हैं या क्या कहते हैं जो यंग पर्सन हैं, उनकी वेसल्स में जब भी ब्लड प्रेशर इंक्रीज, आवाज कट रही है, एक मिनट. हाँ जी, अब आवाज ठीक आ रही है? हेलो जी. जी सर, आके अब ठीक आ रही है. चलें ठीक है. Dumping of pulse pressure, progressive diminution of pulse pressure or pulsation in the periphery. जो पल्स प्रेशर है वो आहिस्ता आहिस्ता पेरिफ्री में जैसे जैसे यानी के हार्ट से दूर होगा वो डिमिनिश होना स्टार्ट हो जाएगा, कम होना स्टार्ट हो जाएगा. Causes resistance to the blood flow and compliance of the vessels. यानी के इन दो वजह से जो पल्स प्रेशर है वो जैसे जैसे पेरिफ्री की तरफ जाएगा कम होना स्टार्ट होगा. डिग्री ऑफ डिम्पिंग रेजिस्टेंस इनटू कंप्लायंस, ठीक है, रेजिस्टेंस और कंप्लायंस को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको डिग्री ऑफ डंपिंग पता चलती जाएगी, यानी कि जिस लेवल पे आप पल्स प्रेशर चेक करना चाहते हैं उस जगह की रेजिस्टेंस और उस जगह की कंप्लायंस, यानी कि वेसल्स के उस पार्ट की रेजिस्टेंस और कंप्लायंस को चेक करेंगे तो आपको डिग्री ऑफ डंपिंग पता चल जाएगी. ठीक है, ये जो दरमियान में एक लाइन खींची हुई है इसको मीन आर्टेरियल प्रेशर बोलते हैं. ठीक है, मीन का मतलब होता है उनका मिड, ठीक है, उनका जो मिड है किसी भी चीज का जो मिडल पॉइंट है उसको मीन बोलते हैं. ठीक है, उससे ऊपर वाला कौन सा है? सिस्टोलिक प्रेशर है, और उससे नीचे वाला डायस्टोलिक प्रेशर है. सिस्टोलिक 120 है, डायस्टोलिक 80 है, और दोनों का अगर हम मीन निकालें तो 100 आएगा. ठीक है, इसको मीन आर्टेरियल प्रेशर बोलेंगे. द इंटेंसिटी ऑफ पल्सेशंस बिकम प्रोग्रेसिवली लेस इन स्मॉलर आर्टरीज. पल्सेशन की जो इंटेंसिटी है जैसे जैसे वो छोटी आर्टरीज में जाएगी, यानी के आर्टरियोल्स आगे जिससे जैसे डिवाइड होती जाएंगी उनकी पल्सेशंस कम होती जाएंगी. किसी अगर आप बड़ी आर्टरी कैरोटिड आर्टरी को फील करते हैं ना तो बड़ी इजीली फील हो जाती है, लेकिन जैसे जैसे हम किसी छोटी आर्टरीज की तरफ जाएंगे उनको फील करना थोड़ा सा हमें डिफिकल्ट होगा. ठीक है, जैसे सब कैरोटिड आर्टरी पे हाथ रखते जाएं तो आपको उसकी पल्सेशन बड़ी स्ट्रॉन्ग पल्सेशन आपको फील होगी. उसी तरह जब आप रेडियल पे जाएंगे वो
रिलेटिवली इससे कम उसकी पल्सेशन होगी, आगे फिमोरल से आगे टिबियल पेडिस आर्टरी उधर उस तरफ को जाते जाएंगे तो पल्सेशन आहिस्ता आहिस्ता वीक होती जाएगी, ठीक है. Intensity of pulsation become progressively less in the smaller arteries. The degree of damping is proportional to the resistance of the small vessels and arterioles and compliance of the larger vessels. वही same चीज मैंने जो आपको बताई है कि आपने जिस level का check करना है उस level की resistance और compliance को आपस में multiply कर दें, आपको degree of damping मिल जाएगी, ठीक है. Auscultatory method. Auscultation का मतलब होता है कि हमने stethoscope के साथ जब ब्लड प्रेशर चेक करते हैं तो हमने आर्टरी के ऊपर स्टेथोस्कोप को प्लेस करना होता है. मोस्टली क्यूबिटल आर्टरी के ऊपर स्पेस करते हैं, क्यूबिटल फोसा में जो है ना हमारी ये एल्बो के ऊपर वाली जो साइड है उस जगह पे हम स्टेथोस्कोप रखते हैं. तो जो वैसे नॉर्मल में स्टार्ट में जो फ्रेश डॉक्टर्स होते हैं वो सबसे पहले क्या करते हैं कि क्यूबिटल आर्टरी को ऑस्कल्टेट करते हैं, यानी कि पहले फिंगर के साथ उसकी पल्सेशन को देखते हैं, उसके बाद उस जगह पे स्टेथोस्कोप को प्लेस करेंगे, उसके बाद जो बैग में हवा भरनी स्टार्ट करेंगे, फिर जब आहिस्ता आहिस्ता छोड़ेंगे तो उनको करेक्ट रीडिंग पता चलेगी, ठीक है. ये देखें पहले उसको फिंगर्स के साथ क्या कर रहा है, चेक कर रहा है कि आर्टरी किस जगह पे है, उसके बाद उसके ऊपर वो स्टेथोस्कोप रखेगा, ठीक है. पल्पेट द ब्रेकियल आर्टरी, पहले ब्रेकियल आर्टरी के ऊपर पेट करना है, उसके बाद उसके ऊपर स्टेथोस्कोप की जो बेल है उसको रखना है, ठीक है. चेस्ट पीस को रखेंगे, चेस्ट पीस और जो एयर पीस है वो आपके कानों में होंगे, उसके बाद हम एयर यानी के बैग में हवा भरेंगे और उसके बाद फिर ब्लड प्रेशर जो चेक करने का तरीका है वो अगर आप लोगों को आता है ठीक, नहीं आता तो आपको इंशाल्लाह सुपरवाइज क्लिनिकल प्रैक्टिस में वो डिटेल के साथ समझा दूंगा, ठीक है. यहाँ तक समझ आ गई है? चलें अब हम अगला स्टार्ट करते हैं, थोड़ा बहुत अगली स्लाइड पढ़ लें उसके बाद मैं आप लोगों से सुनना स्टार्ट करता हूं, ठीक है. मैं आप लोगों की लेक्चर्स अब LMS पे अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है. आप उधर से ले लिया करें, मेल्स आपको इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि अब मैं सारे लेक्चर LMS पे लोड कर रहा हूँ, जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ उसको मैं LMS पे लोड कर देता हूँ अपलोड, ठीक है. चेक करते हो ना आप लोग अपना LMS? जी जी सर कर देते हैं. जी जी तो आपने ये लेक्चर्स उधर से लेने हैं. और जो लोग नहीं आ रहे मैं आप लोगों को बार बार वही बता रहा हूँ, अपने नुकसान के खुद जिम्मेदार होंगे. जो लोग आ रहे हैं और जो नहीं आ रहे उनको मैं इक्वल नहीं रख सकता. जो आ रहे हैं उनको ऑफ कोर्स बेनिफिट होगा, जो नहीं आ रहे उनको फिर नुकसान तो होगा ना. आप इस तरह करें कि मीटिंग एंड करके दोबारा मैं मीटिंग स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, उसमें आ जाएं.